नोकिया एक्सपीरिया X2 का ये डिस्प्ले कनेक्टर है जो कि अलग हो चुका है। ये देखिए, सॉरी, ये देखिए, ये ऐसे जुड़ा हुआ था। ये ऐसे ऐसे जुड़ा हुआ था। अब ये टूट चुका है। इसके लिए जो है नोकिया एक्सपीरिया X2 में LCD कनेक्टर का जो पोर्ट होता है, ये सामने से देख लीजिए कैसा दिखता है। ये ऐसा दिखता है। ये कहाँ पे लगता है ये भी दिखा दे रहा हूँ। ये यहाँ लगता है।